खुद सिर्फ यहाँ पे लीडर बन रखा वो मालिक। ओ मैंने रास्ता नहीं पूछा, बताने की कोई जरूरत नहीं है। बंद करो ना, देखो मेरे पीछे। वेलकम बैक गाइस टू आवर चैनल अनमोल अनस्क्रिप्टेड में आप सभी का स्वागत है। और आप यहाँ मैं घर पे और अभी हम जा रहे हैं आज गाड़ी का थोड़ा काम कराने और दीदी का भी थोड़ा सा काम है वो कराएंगे, फिर निकलेंगे आज। आपको बताते हैं जो भी करेंगे, स्टे ट्यून्ड। और यार आप लोग ब्लॉग्स नहीं देख रहे हो, ब्लॉग को देखो यार, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जितना कर सकते हो वायरल कर दो यार। आ गया है दुकान पे और काम करा रहे हैं गाड़ी का। चेक कराता हूँ मैं को क्या हुआ है गाड़ी में। कल हम कोशिश कर रहे थे लेकिन हमसे हुआ नहीं यार। तो देखो जैसे इंडिकेटर चल रहा है, अभी भैया चेक कर रहे हैं क्या प्रॉब्लम है। फॉग लैम्प हो गया हमारा फॉग लैम्प वाला काम हो गया, लेकिन ना यार एक काम नहीं। हाँ हैं, अच्छा वो देखो चली नहीं, चल क्या हुआ इसको? चली हाँ चल रही थी। बंद हो गई? नहीं अभी टू टू कर रही है। तो भैया काम हो गया सारा का सारा। देखो एक बार सारी इंडिकेटर चल गया, लाइटें चल गई, वो अंदर वाली वाइट लाइट थी वो भी चल गई। मुझे लग रहा था कि वो लाइट ख़राब है, तो भाई बहुत भारी खर्चा हो जाता अगर वो लाइट ख़राब हो जाती ना। तो भैया के ने करा है सारा काम, एक नंबर काम करा था। ये बंद वो कर दो बंद। नहीं आ रही, क्या हुआ था? करंट नहीं आ रही? करंट नहीं आ रही थी। फिर आपने ये नई तार जोड़ी कर, ये जुड़ी है इनएक्टिव है बस, फिर आगे ठीक है। ओके ओके तो गाइस काम हो गया है, एक नंबर लग रही है अब गाड़ी। अभी धुलाएंगे अब कल इसे, आज काम कराया ना। एक बार यहाँ से देख लो, यहाँ से तार है तो नहीं गिर रही बाहर? नहीं गिर रही। इस साइड से भैया, ये साइड से खुल रहा है, ये साइड के नेट, इस साइड का नेट अभी खुला ही रह गया था, अभी इसको कराएंगे टाइट। चेक कराता हूँ मैं आपको। और ये है बंतलाब जम्मू का। अब हम खा रहे हैं गोलगप्पे, चेक करो भाई, यम्मी है बहुत है। कल हमें जहाँ खाए थे ना वहाँ पे सिर्फ पैसा लूटा हमने, ये लेकिन इसका असली टेस्ट है गोलगप्पे का। आप भी विज़िट करना सरवाल आओगे, जम्मू आओगे तो सरवाल में। तो यहाँ पे सुअर भी मिला हमें। तो जो लोग अपने किसी दोस्तों को जिसको भी कंपेयर करना चाहें उस सुअर को टैग कर दें, अपने सुअर दोस्तों को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अभी हम हैं पलोड़ा में, ठीक है? ये देखो पलोड़ा है, ये रहा, ऐसा है जम्मू का पलोड़ा। चेक करो गाइस, आगे देखो वाटर टैंक है पानी का। लोकेशन चेक करो एक बार, कितनी छोटी छोटी गलियां हैं, मज़ा कितना आता है गाड़ी चलाने में, आप सोच ही सकते हो। फिर और पुष्पिंदर उनका फाइबर ये जो है ना, ये बहुत मुश्किल जगह है। ये देखो छोटी छोटी गाड़ियाँ दिखेंगी, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आपको यहाँ कम में दिखेंगी। चलो जी, और चलें अब आगे थोड़ा सा। घर पहुँच गए और घर पहुँचते हमारा पार्सल भी आ गया और आज हम बनाएंगे कुछ तगड़ी सी चीज़। और ये देख लो मीकू को देख लो आप। यहाँ से लाया है। और देखो गाइस कैसा मीटअप चल रहा है यहाँ पे। आर्ट है यार। मैंने दिया है मम्मी, और मुझे फिर देता है। दे इतना टॉर्चर कर लेते हैं ना ये। तू दे ना, तू दे। ये किसकी कार है? ये किसकी कार है? ये किसकी कार है? ये तो मैं नहीं दूंगा आपको। ये है कांच की बोतल काटने का। हम मेरा अनर्थ अनर्थ। तू पेड़ा ना बोतल की जो काटने, तू बहुत का काटेंगे। डेकोरेशन मासी, डेकोरेशन कोड के डेकोरेशन इन बनाने दो घर पे। मासे बोतल कट के नहीं कहते हैं केतर की हुई थी, सैलेड की हुई कोई डेकोरेशन भी तला हूं ना, क्या? कोई डेकोरेशन की हुई डेकोरेशन अभी होगी ना मासी। पता है। शराब की बोतलें इकट्ठी कर रहा हूँ अभी। देतां क्यों हूं के पहले वो पीनी है, उसके बाद वो खत्म करनी है, फिर उसके बाद वो बोतलें काटनी है, तो केर तो कुछ नहीं फिर काट के यहीं घर पे थैंक यू। गिलास। फिर मामा जी, मिसे जी, इन सबको ये नॉर्मल गिलासों में थोड़ा देने हैं। नहीं जिस बोतल में पियेंगे उसी बोतल।
अगली बार के लिए तेरा मेरे बैठे पर उठा लो ताले में। रुको यार, मैं ग्लव्स तो पहनूं अपने। तो मासी देखो ये बोतल अभी वो। अच्छा। ये अभी आपको मैं दिखाऊंगा इसका मैं क्या बनाता हूँ। अच्छा तैयार हो आप? देख तैयार है जी, दिखाओ। तो पहले ट्राई करें इसको। अच्छा यही शेप थी इसकी। मतलब होना तो सीधा चाहिए था, बट ये थोड़ा नीचे हो गया। और ये क्या है? ये इधर भी तो कट लगा हुआ है। लेकिन कट ही नहीं रहा ना, ये काटे लगा है बस। तो गाइस शगुन और जीगू आ चुकी है। इसको फिर धो से के शुरू हो गया। इसको तो एक काम कर, ये छोटा वाला पीस दे मुझे फिर। ये दे दे मुझे। चलो गाइस इसको हम इस पे सेटल कर देते हैं। तो शर्म नहीं आ रही? बड़ी बहन खड़ी है उसको बैठती है। मैं शर्म दे। और इसको गाइस इस पे ऐसे सेटल कर देते हैं। इससे ये होगा कि ये हो जाएगा फिट इसमें, ठीक है। और जीगू आ चुकी है। जीगू कैसा लगा ब्लॉग तेरे को कल का? हैं? बहुत घटिया। प्लीज यार आपको क्या है यार, नहीं करो ना। और शगुन है वहाँ पे। बंद करो ना। बंद क्यों करूँ? ये भी डालूंगा मैं, तो बंद करो बोल रही है। तो मुझे हरास कर रही है। हरास। यू आर harassing me. Yes, पे हम harassing you. Harass. Emotional. What is emotional in this, भाई? एक सेकंड ना। जी को देख, यहाँ से रास्ता ऐसे वहाँ जाके ना आगे जाके राइट, ठीक है? राइट से सीधा ऊपर। मैंने रास्ता नहीं पूछा, बताने की कोई जरूरत नहीं है। बहन के बीच हुआ महासंगम, युद्ध। You. बिच। बोल बोल जल्दी बोल। एंड डॉग को मारो पीटो, ठीक है। अपने घर में आग लगा। व्लॉग के लिए तो अपने घर में आग लगाएगा। हाँ, और कितना गिर सकते हो? ओ कितना गिर सकती हो। और ओ आग नहीं जल रही यार। तू फिर ये क्यों मंगवाए? एक दो जलने वाली बातें करो ना। कितना बच्चा। ओए मैं जाऊँ। तो गाइस देखो आज का मनोरंजन। वो इसको पीछे करो यार। और इसको देखना, बिगड़ जाएगा। उल्टा करो अब दीदी, एक बारी उल्टा करके डालो। नहीं यार मैंने नहीं। मम्मी इनको इतना छोटा कौन करता है? पर वो हो गया यार। नहीं वो बस मर रही है यार। इस चिकन के पीछे हमारे आंखें और नीगू को भी स्मेल लग जाएगी और कुकी को। नीगू मेरे पीछे। यस नीगू कहाँ गया? The person I'm calling is not answering. अपने पापा को कर। ये हमारा साहब है ना, डाल मतलब ये डाल दे। ओए रोज हमसे रात को यही काम करवाते रहे। बड़ा मर्द बना है। गरम गरम ठंडा हो गया ना, पहले तो जल गया था हाथ। अरे नहा दो क्या है ना। गंदी कर दी तूने प्लेट। और इस पे तेल लगा ले। लगा लिया था हमने तेल, अब नहीं लगा। वापस लगा लो ना। दीदी डालो यार इस पे, अंदर छोड़ो। कर देख लो तू नीचे से। यार इसको यार जलाओगे क्या? जलता है। सॉरी। मतलब आगे इतनी खाली रॉड पड़ी है नहीं, बट इनको उसी में डालनी है। खुद क्यों नहीं कर रहा है? हाँ। खुद सिर्फ यहाँ पे लीडर बन रखा वो मालिक। यार क्या बातें कर रहे हो यार। ऐसे नहीं बोलते यार, इस बात में मजाक भगवान मत के कर। घर दर्शन करने। वही जो भी है। इतना क्लोजअप ला रहा है, शक्ल गंदी लाएगा क्या? सामान बन गया, मतलब देखो मजा आ रहा है, मजा आ रहा है बिल्कुल। क्या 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 अंदर गिरा दी वो। ओए पागल हो गई क्या? ऑब्वियसली गिराई। ऐसे बनाया ना।
काम में आज मासी हम Here be excellent getting when you get a like कोल्ड ड्रिंक किधर है? तो गाइस खा लिया अब हम सब ने, मिगो ने भी खा लिया। party of the day मुझे मत लाना नहीं ले आ रहा है। तो गाइस अब हम कर रहे हैं पार्टी को खत्म। तो लेट्स मीट यू अलग डे। ओए शगुन, बाय ब्रो। इसको अंदर तो ले चल। मेरा हाथ गंदे में उसको पहले हाँ तो क्या आएंगे ना दोनों। न्यू चलो अंदर बच्चा बड़ी, चलो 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 चलो। इसको वहाँ फेंकना था यार, ये हाथ में ही आ गई। क्या है? बस इतना ही vlog है